ओडिशा उपकूल छुईबनी बात्या वर्षा सह बहिब पवन वर्षा नहीं विभिन्न जिला को येलो वार्निंग। अंडमान सागर रे सृष्ट घूर्णिबलय लघुचाप रे परिणत होईछि। यह क्रमशः पूर्व केंद्रीय और संलग्न दक्षिण पूर्व बंगोपसागर रे घनीभूत होई 22 तारिख बेलकु अवपात और 23 तारिख रे गभीर अवपात रे परिणत हेबो। यापर गभीर अवपात उत्तर दिग को रिकर्व करी पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर और संलग्न पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर रे 24 तारिख रे बात्यारे परिणत हेबो। यापर बात्या सित्रंग उत्तर उत्तर पूर्व दिग को गति करी 25 तारिख रे ओडिशा उपकूल दूरे जाई पश्चिम बंग बांग्लादेश उपकूल रे स्थलभाग छुईब। 20th October आज सुबह नॉर्थ अंडमान सी एडजॉइनिंग साउथ अंडमान एंड साउथ ईस्ट बे ऑफ बंगाल एरिया में लो प्रेशर एरिया व लघुचाप फॉर्मेशन हुआ है। इसका मूवमेंट अभी वेस्ट नॉर्थ वेस्ट वर्ड रहेगा और डिप्रेशन में लो होने का चांसेस है 22 अक्टूबर तक इस सेंट्रल एडजॉइनिंग साउथ ईस्ट बे ऑफ बंगाल एरिया में। फर्दर इसका 23 को डीप डिप्रेशन होने का चांसेस है। फिर इसका मूवमेंट नॉर्थवर्ड होगा और वेस्ट सेंट्रल एंड एडजॉइनिंग ईस्ट सेंट्रल बे ऑफ बंगाल में बाई 24 साइक्लोनिक स्टॉर्म में रूप लेने का चांसेस है। साइक्लोनिक स्टॉर्म में इंटेंसिफिकेशन होने का चांसेस है। फर्दर इसका मूवमेंट नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट होकर के वेस्ट बंगाल बांग्लादेश कोस्ट का पास 24 अक्टूबर तक हमारा उड़ीसा का कोस्ट को स्टार्टिंग करके पहुंचने का चांसेस है। प्रभाव रे 23 तारिख रु राज्य रे वर्षा हेबो। 23 तारिख रे प्रबल वर्षा नहीं केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर और पुरी जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। सेहि बळी 24 तारिख रे बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षार संभावना रही। 25 तारिख रे मयूरभंज जाजपुर कटक खोर्धा और पुरी जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। बात्या 22 तारिख रु समुद्र अशांत रहिबो। घंटा प्रति 70 रु 80 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबो। झटका पवनर घंटा प्रति बेग 90 किलोमीटर रही पारे। लघुचाप क्षेत्र जोटा रोचे आम जो अंडमान और पूर्व केन्द्र बंगोपसागर ते आखपाख रोचे किंतु लघुचाप एवं भी एत स्पष्ट भाव में सक्रिय नहीं कारण जो आम लघुचाप सहित लिंक सहित जो घूर्णिबल रोचे से घूर्णिबल तार एक्सपांडेड रही है तार जो विंड फ्लोटा बहुत दूर पर्यंत फैली कारण साधारणतः जब सिस्टम घनीभूत थाए से बहुत कम एरिया रे तार जो घूर्णिबल सर्कुलेशनटा स्ट्रंग थाए। ता छड़ा जो क्लाउड जदि आप देखिए क्लाउड मासटा भी पूरा एक्सपांडेड रही बहुत डिस्टेंस पर रही फ्रागमेंटेड रही भंगा भंगा रही क्लाउड भी भल भाव ऑर्गेनाइज होनी किंतु जहाँ मॉडल अनुसार जना पड़ी 22 तारिख तार ऑर्गेनाइजेशनटा प्रपर हम एवं 22 तारिख घनीभूतर स्टेजटा प्रक्रिया जोटा होता तीव्रता रहिबो। ओडिशा उपरु बात्या विपद एक प्रकार टळिथिबा बेले बात्यार तीव्रता एजाए स्पष्ट होई नाही। अन्यपटे आज राज्यर आउ किछि जिल्लारू दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु अपसारण होइतिबा बेले 2 दिन मध्यरे संपूर्ण ओडिशारू अपसारण पई पाग अनुकूल थिबा सूचना देइछि पाणीपाग विभाग। ब्यूरो रिपोर्ट, ओडिशा संवाद।